बोला। सभी को नमस्ते, राधे राधे। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे हैं। और क्या कहते हैं, देखिए मैं गांव में आई हूँ घूमने और यहाँ का खेत बहुत अच्छा है, यहाँ कितना सारा सुकून है। और कुछ लोग हैं मुझे अनसब्सक्राइब भी कर देते हैं, मुझे पता है, लेकिन ऐसा क्यों करते हो? और मैं सबको चेक करती हूँ, लेकिन बाद में ये था कि 10-15 दिन मेरे मोबाइल ख़राब हो चुकी थी, इसलिए हमने जवाब नहीं दिया था। और सभी से मेरा निवेदन है, सभी से माफ़ी चाहते हैं। और क्या कहते हैं, अपना प्यार आशीर्वाद बनाए रखना, खूब अच्छे से कर आगे बढ़ाना। और क्या कहते हैं, और कुछ लोग ऐसा है कि समझते हैं कि जवाब नहीं मिलता, लेकिन हम जवाब देते हैं। क्या कहते हैं, मेरे भी पास छोटा बेबी है, तो थोड़ा एक दूसरे को समझने मजबूरी है। और क्या कहते हैं, आप लोग गलत फहमी करते हैं कि 1 मिनट में। और मैं तो यही कहना चाहती हूँ कि एक दूसरे को सपोर्ट करते रहना। और अगर तो बढ़िया अच्छे से आए हैं खेत में घूमने। देखो बहुत सारे गेहूँ उगे पड़े हैं। और देखिए यहाँ बच्चे सारे पतंग भी उड़ा रहे हैं और मंजा भी फेंक देते, शैतानी भी करते क्या। और यहाँ का नज़ारा कैसा लगा? हमें तो बहुत प्यारा लगा, बहुत अच्छा लगा। और क्या कहते हैं, मेरा वीडियो कैसा लगता है आप सब कमेंट में ज़रूर बताना। और क्या कहते हैं, अच्छे अच्छे कमेंट करके बताना ज़रूर, प्यारा सा कमेंट करना। और आई हूँ बहुत अच्छी, इस समय मेरे ये गन्ने का खेत है। यहाँ का नज़ारा भी काफ़ी सालों के बाद है, हमें भी अच्छा लगा। 2-4 जनानियाँ हैं पास में, पता नहीं खीसे निकाल रही हैं। और क्या कहते हैं, हाय हाय मेरी दुनिया कैसी लगी। सुमन की दुनिया में आना, स्वागत है आप सभी को अच्छे से। अभी हम दिखाएंगे क्या कहते हैं। और ऐसे ही और सभी को सरसों का भाजी खिलाए। देखो हमारे यहाँ सरसों उग गए हैं, अभी छोटा है, बच्चा है, बड़े हो जाएंगे आप सभी। तो बढ़िया सरसों का साग, मक्के की रोटी का एंजॉय लीजिए, खाते रहना। और मैं तो हमें तो अच्छा लगा बहुत। सनई का फूल, ये अमिया का पेड़, सनई का फूल, आम का पेड़ भी लगा पड़ा। दिमाग में अब तरह बनाए थे। 2-4 बच्चे भी आए हैं साथ में, तो चीटिंग भी कर रहे हैं। और ये देखो गेहूं का खेत भी है। और ये देखो थोड़ा घूमने आए हम, देखिए ब्लॉग वीडियो ही बना रहे हैं। हमारे ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। बढ़िया बढ़िया चना बना दे। और काफ़ी दिनों के बाद हमने बनाने की कोशिश की, तो मेरा ब्लॉग वीडियो कैसा लगा एंड में ज़रूर बताना। फिलहाल लेकिन क्या बताएं, लेकिन हो गया। और ये देखो आलू भी उगा पड़ा। हम आए और क्या कहते हैं, बहुत सारी यहाँ। और क्या कहते हैं, कुछ लोग बुरा कमेंट मत करना और अच्छे से कमेंट करना। एक जनानी थी बहुत गंदा सा कमेंट करी थी, मैं उसको जवाब अच्छे से दे दी, मिर्च मसाले लगा के। और क्या कहते हैं, कुछ लोग समझते हैं ना सुमन तड़का मार के जवाब देती है, और मैं सोच समझ के देती हूँ, अच्छी बता रही हूँ। और गुस्सा भी आ रहा मेरे, आप सब समझ रहे सुमन हंस रही, मेरे बहुत गुस्सा आ रहा। पास में बच्चे हैं बहुत सारे, तो वही है, तो इसीलिए हमने कहा था। बहन की सासू माँ है, फिलहाल ये इनकी सासू माँ है, आई क्या खेत देखने, तो इन्हें करे बहुत अच्छा। कहते हैं मेरे कार्टून की फैन भी हो गई है, सही बात है, बहुत अच्छा भी देख लो इनका एंजॉय करना, बहुत अच्छा कमेंट करना अच्छे से। हाँ बड़की अम्मा से सपोर्ट कर। हाँ नहीं कोई बात नहीं, ये ट्रेनिया कब आएंगे बर्गर को।
बोला देखो यहाँ का माहौल कितना अच्छा है और काफ़ी सारे लोग भी हैं। बहुत अच्छा लगा हमको देख के। और यहाँ आए ट्रेन का वेट कर रहे हैं, देख रहे हैं कि यहाँ का नज़ारा कैसा है। और फिलहाल हमें तो बहुत अच्छा लगा, बहुत प्यारा लगा। और कहते जाओ कि दुनिया कितनी अच्छी होती, सही बात, बहुत अच्छी। और पूरी पत्थर बड़े मोटे मोटे हैं। धन्यवाद पीछे से हाँ जी गए। हमारा ब्लॉग वीडियो कैसा लगा एंड में जरूर बताना प्लीज़। आपसे मेरा ब्लॉग वीडियो कैसा लगा एंड में जरूर बताना प्लीज़। अच्छे से कमेंट करना। और मैं तो चलिए देखो कितनी सारी गाड़ियाँ। बाय बाय।